हे गाइस, पेट लवर यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे और आपके जो पैरट्स हैं, बजीज पैरट्स, वो भी एकदम अच्छे होंगे, ठीक ठाक होंगे। जैसा कि आपको पता है विंटर सीज़न चल रहा है और विंटर सीज़न होता है हमारे बर्ड्स का ब्रीडिंग सीज़न। एंड इस टाइम हमारे जो बर्ड्स हैं ना, वो काफ़ी अच्छी ब्रीड करते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं बहुत सारे लोग इस बात को लेके कंफ्यूज हैं कि भाई उनके जो पैरट्स हैं वो ब्रीड क्यों नहीं कर रहे। तो मैं उनको बता दूं, अगर इस सीज़न मतलब इस टाइम आपके पैरट्स ब्रीड नहीं कर रहे हैं तो फिर वो ब्रीड नहीं करेंगे। उनको कहीं ना कहीं से किसी ना किसी वजह से कोई ना कोई प्रॉब्लम्स हो रही होगी, तभी ऐसा हो रहा है। क्योंकि इस टाइम ऑलमोस्ट सारे बर्ड्स ब्रीड कर देते हैं। अगर मैं अपने कॉकटेल की बात करूं या फिर बजीज पैरट्स की बात करूं या फिंचेस की बात करूं या जावा की बात करूं, सब के सब इस टाइम ब्रीड कर रहे हैं। क्यों ब्रीड कर रहे हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं मौसम बहुत अच्छा है और ये ही जो वो मौसम होता है जिसमें हमारे पैरट्स बहुत अच्छे से ब्रीड करते हैं। तो आपको चाहिए ये कि सबसे पहले आप अपने चेक करो, बर्ड्स को देखो कि भाई उनको क्या प्रॉब्लम आ रही है। जब तक आप अपने बर्ड्स को फील करना नहीं सीखोगे ना कि भाई ये खुश हैं या नहीं हैं, या ये बीमार हैं या नहीं बीमार हैं, या फिर या मेल फीमेल कंफर्म नहीं है, तब तक कि आपको ब्रीडिंग मिल ही नहीं सकती। ब्रीडिंग मिलने का सबसे अच्छा तरीका है वो ये है कि आप अपने पैरट्स को, एक अडल्ट मेल और फीमेल को एक बढ़िया सा केस दो। एंड केस देने के बाद में जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है एक ब्रीडिंग इन्वायरमेंट। मतलब बर्ड्स को एक ब्रीडिंग इन्वायरमेंट चाहिए होता है जिसके अंदर उसको ज़्यादा किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो रही हो, ज़्यादा लोग उसको डिस्टर्ब ना कर रहे हो, तरह तरह के एनिमल्स, डॉग्स वगैरह उसके केज के पास ना आ रहे हों, या फिर चूहे, स्पेशली चूहे उनको ना परेशान कर रहे हों। क्योंकि रात का टाइम अक्सर होता है क्या है कि रात के टाइम पे इस तरह के जानवर निकलते हैं और वो आपके पैरट्स को, जिन लोगों ने खुले में रख रखा है या फिर छत पे रख रखा है या फिर किसी बालकनी में उनकी एवेरी है या फिर गार्डन में एवेरी है, तो होता क्या है कि चूहे चूहे यार हमारे बर्ड्स को काफ़ी डिस्टर्ब करते हैं। और अगर एक बार चूहे उनके केज में आने लगे ना, तो फिर ब्रीडिंग तो छोड़ो, बर्ड्स जो है ना बॉक्स में जाना बंद कर देता है। ऐसा मेरे साथ हुआ है, मैंने फील किया, मैंने देखा, तभी मैं आपको बता रहा हूँ। अगर मैं सिंगल केज की बात करूँ तो भाई उसमें मुझे ब्रीड थोड़ी सी लेट मिली। मतलब पहला क्लच मुझे जल्दी मिल गया और जो सेकंड क्लच था उसमें बहुत टाइम लगा रहा था बर्ड्स। मेरे समझ में नहीं आ रहा था कि भाई आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। तो जब एक दिन मैं बहुत ध्यान से बैठा हुआ था तो देखा कि एक चूहा उसके केज में घूम रहा था, और केज में जैसे ही चूहा मैंने देखा, मैं समझ गया कि भाई यही मसला है कहीं ना कहीं, जो कि मेरे पेरेंट्स ब्रीड नहीं कर रहे। फिर मैंने सारे चूहों को किसी तरह से हटाया और हटा करके अब मेरे बर्ड्स ने फिर से ब्रीड कर दिया। और कल की जो वीडियो होगी ना, उसमें आप देखना सिंगल केज में ब्रीडिंग बहुत अच्छी चल रही है और प्रॉपर वीडियो आपके साथ में हम सिंगल केज की शेयर करेंगे। तो हम बात कर रहे थे ब्रीडिंग के बारे में। आपको चाहिए ये कि जैसा कि मैंने बताया, एक इन्वायरमेंट, अच्छा इन्वायरमेंट दो। और सबसे पहले चेक करो कि भाई कौन सा मेल है कौन सा फीमेल है, ठीक है। एंड इनकी जो एज है वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट नहीं होना चाहिए। पता चला मेल काफ़ी बड़ा है, फीमेल बहुत छोटी है, या फिर फीमेल बहुत बड़ी है, मेल बहुत छोटा है, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। एज कहीं ना कहीं बहुत मैटर करती है अच्छी ब्रीडिंग के लिए, है ना। उसके बाद जब हमने उनको केस दे दिया, एक अच्छा इन्वायरमेंट दे दिया, तब क्या करना है, तब आपको इनको डाइट देनी है। ये जो टाइम है ना, ये एक अच्छी डाइट का टाइम है। क्योंकि बर्ड जब हेल्दी होता है, उसका शरीर एकदम स्वस्थ होता है, तो उसका ध्यान जाता है ब्रीडिंग के ऊपर। वो लगातार फोकस करता है ब्रीडिंग के ऊपर कि भाई हमें जो है ना, हमें पेयरिंग करनी है, हमें अपनी फैमिली प्लानिंग करनी है। तो ये सारी चीज़ें बहुत बहुत मैटर करती हैं। आप केज दे दो, उसके बाद उनको केज में अच्छे फूड दो, एग फूड उनको दो, सॉफ्ट फूड दो, ग्रीन फूड दो, मिक्स शीट, एक अच्छी मिक्स शीट दो जिसके अंदर कई सारी चीज़ें मिक्स होनी चाहिए। काकून हो, जौ हो, थोड़े से टूटे हुए चावल हो, एंड सनफ्लावर सीड हो। तो ये सारी चीज़ें जब उसके अंदर होंगी ना, वो तरह तरह का जब सीड खाते हैं, खाना खाते हैं, तो उनसे उनकी हेल्थ काफ़ी अच्छी बनी रहती है। और जब हेल्थ अच्छी बनी रहती है तो ब्रीडिंग तो ऑलमोस्ट अच्छी होनी ही होनी है ना। कैल्शियम का ध्यान रखो कि भाई हमारे बर्ड्स को प्रॉपर कैल्शियम मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। कटल फिश बोन वो केज में प्रॉपर होना चाहिए, कॉलोनी में प्रॉपर होना चाहिए। एंड अगर हम बात करते हैं
इस टाइम जैसा कि रात का टाइम है, मैं अपनी एवेरी में एक नाइट बल्ब रखता हूँ जिससे कि सारे बर्ड्स को थोड़ा थोड़ा सा दिख रहा होता है, मतलब वो जग नहीं रहे होते हैं लेकिन फिर भी उनको दिख रहा होता है कि कहाँ पे हमारी स्टिक है। वरना ऐसा क्या होता है, रात के टाइम में मेरे पैरट्स हमेशा नेट पे चिपके रहते थे, और नेट पे चिपके रहते थे तो वो सुबह जब होती थी ना तो वो स्ट्रेस में चले जाते हैं, और स्ट्रेस में जाने के बाद में फिर वो मॉर्निंग में इतना अच्छा ब्रीडिंग पर ध्यान नहीं देंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको प्रॉपर जो है ना अच्छे वे में करनी है। जब आप इस तरह से अच्छे वे में अपने पैरट्स को ध्यान रखोगे, और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है मिट्टी। मिट्टी हमेशा केज के अंदर रखो, अगर केज के अंदर मिट्टी नहीं होगी ना तो पैरट जो है ना जो ब्रीडिंग होती है ना, अच्छी ब्रीडिंग वो नहीं मिलेगी। मैं हमेशा एवरी के अंदर कॉलोनीज़ में, मेरी कॉलोनी में अभी मिट्टी ख़त्म हो गई है, बात कर रहा था तो याद आया, कल उसमें मिट्टी भी हमको भर करके रखनी है, और उससे रिलेटेड पूरी वीडियो हम आपके साथ में शेयर करेंगे ताकि आपको पता चल जाए कि भाई हमें कैसे और किस तरह से अपने पैरट्स को केयर करनी है। यार मैं सारी चीज़ें आपके साथ स्टेप बाय स्टेप शेयर किया करता हूँ। बहुत सारे लोग बोलते भी हैं कि यार क्या वीडियो लेकर के आते हो, लेकिन मुझे पता है यार बहुत सारी, क्योंकि जब मैं बिगनर्स था ना, जब मुझे इन सारी चीज़ें नहीं पता थी तो मुझे ज़रूरत थी इन सारी चीज़ों की, तो बहुत सारे लोगों ने मुझे गाइड किया और मैं आज आप सबको गाइड कर रहा हूँ। इसी तरह से बता रहा हूँ कि भाई आपको ऐसे ऐसे अपनी एवेरी को अच्छे से क्लीन करना है, और क्लीन करने के बाद में ये सारी चीज़ें उसमें देनी है ताकि आपके पैरट्स बहुत अच्छे से ब्रीड करें, बहुत अच्छे से रहें। तो ये थी एक ब्रीडिंग से जुड़ी हुई छोटी सी वीडियो और एक गाइडेंस। आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। अगर एवरी से जुड़ा हुआ कोई सवाल है, ब्रीडिंग से रिलेटेड सवाल तो मैंने सॉल्व कर ही दिए हैं, लेकिन फिर भी अगर कोई सवाल है तो कमेंट्स करो, मैं स्पेशली वीडियो बनाऊंगा उसके ऊपर और आपके साथ शेयर करूंगा। तो गाइज़ ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे चैनल से इसी तरह की वीडियो देखने के लिए, एंड थैंक यू सो मच। बाय बाय गाइज़।